अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं। आज का मेरा व्लॉग है बर्ड हाउस के ऊपर, जो कि इस्लामाबाद में है। एशिया का सबसे बड़ा बर्ड पार्क है, जो कि बनी गाला के रास्ते में आता है। आप इधर आएँ, बच्चों को लेकर आएँ और इन्जॉय करें, बर्ड्स को देखें। बर्ड्स इतने फ्रीली फिर रहे हैं, घूम रहे हैं। डिफरेंट काइंड्स ऑफ बर्ड्स आपको मिलेंगे देखने को। और बहुत ख़ूबसूरत इन्होंने बर्ड पार्क बनाया हुआ है और ऊपर से सारा कवर्ड भी किया हुआ है। एक जाल बिछाया हुआ है और ये आप देखिए, ऑस्ट्रेलियन पैरट्स भी रखे हुए हैं। यानी मुख्तलिफ़ किस्म के यहाँ बर्ड्स रखे हुए हैं। डक्स भी हैं और मोर भी हैं और ये देखें टर्की भी हैं। और वहाँ बच्चों की, और यहाँ पर बच्चे ये खाना भी डाल रहे हैं। और ये रैबिट्स भी हैं और कबूतर भी हैं, ये स्वान भी हैं। आप देख रहे हैं इधर। आप बच्चों को लाएं, एंजॉय करेंगे बच्चे कि इन्होंने इस तरह का माहौल इधर बनाया हुआ है। ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है। इन नेचर के नज़दीक इन बर्ड्स को रखा हुआ है ताकि इन फील हो कि यहाँ पर आप फॉरेस्ट में रह रहे हैं। ये बर्ड्स, ये आप देख रहे हैं कितने खूबसूरत बर्ड्स हैं। और जब आप आएँ तो आपको बहुत फील अच्छा लगेगा इन बर्ड्स को देखकर, इनकी आवाज़ों को सुनकर। ये इस्लामाबाद में है बर्ड्स पार्क। एशिया का सबसे बड़ा बर्ड पार्क बनाया हुआ है, जो कि बनी गाला के नज़दीक है। प्लीज़ आप मेरा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।